हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको बताऊंगा कबूतर में बीमारी जो पड़ जाती है, इनका गला खराब हो जाता है, रेशा पड़ जाता है, जिसकी वजह से कबूतर दाना खाना छोड़ देता है और कमज़ोर हो जाता है और साथ ही 2-3 दिन में ही मर जाता है। इसका सलूशन ये होता है और रेशा पड़ जाता है और बाद औक़ात इनमें वो इन्फेक्शन इतना ज़्यादा हो जाता है, वो ना दाने बन जाते हैं, वो दाने से बन जाते हैं गले में, जिसकी वजह से ये खाना छोड़ देते हैं। और जब खाना छोड़ देते हैं तो कबूतर ऑटोमेटिकली नहीं वीक हो जाता है, तो फिर 1 या 2 दिन में इसकी मौत वाक़ हो जाती है। इसका बेहतरीन सोल्यूशन ये है, पहले मैं भी बड़ा परेशान था कि इसका मुझे सोल्यूशन नहीं मिल रहा था। इसका बेहतरीन सोल्यूशन ये है कि आपने करना ये, सबसे पहले देखना है इसके, देखें ये मेरे पास इस टाइम मादी है खरगोश आँखों वाली, तो आप देख सकते हैं इसकी ये देखें, ये बीमार है और इसके गले में कितना ज़्यादा इन्फेक्शन है, आप देख सकते हैं। इसके गले में देखें कितना ज़्यादा इन्फेक्शन है, देख रहे होंगे आपको शायद, अभी अगर फोकस हो तो ये इसका सारा गला पका हुआ है। तो इसका अब इसका इलाज ये सांस भी इससे लेना मुश्किल हो रहा है। ये देखें कितना ज़्यादा इससे रेशा हुआ है, ये देखें कितना ज़्यादा, ये सांस मुंह खोल के सांस ले रही है। तो इसका बेहतरीन सोल्यूशन ये है कि इसने दाना खाना भी छोड़ा हुआ है। इसका बेहतरीन, हाँ जी, ये देखें, ये मेरे पास खरगोश की मादी है और ये बीमार है, ना खाना खा रही है, और सबसे बड़ी वजह इनमें ये होती है कि खाना खाना छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से कमज़ोर हो जाते हैं और फिर ये मर जाते हैं। फिर आज ये देखें, इसको सांस लेना भी कितना मुश्किल हो गया, इतना ज़्यादा रेशा हुआ है। ये मैंने कल परसों पकड़ी थी और ये ऐसी बीमार ही थी। तो अब मैं बताता हूँ, सबसे पहले हमने करना क्या है कि इसका हमारे पास ये हैं फीडर, कुछ पर है कबूतरों के। अब सफाई के लिए अभी इसके गले में साफ़ करेंगे, किसी भी तरीके से आप इसको पकड़ लें ऐसे, इसके गले में देखें कितना रेशा है, इसके गले में आपको नज़र आ रहा होगा कितना रेशा है, अगर मेरा कैमरा फोकस करे तो। ये इस पर लेना आपने, ये देखें, ये इसके गला है और ये गले से मैं पर से साफ़ करूँ। पहले इसकी सफाई करनी है, रेशा है क्योंकि रेशे की आपने सफाई करनी है इसकी पहले, सबसे पहले। ये देखें, ये देख रहे हैं कितना ज़्यादा रेशा है। इसी तरह आपने दूसरा पर लेना, पहले इसके गले की अच्छी सफाई करनी ताकि जो भी कोई गंदशल हो वो आप निकाल लें बाहर। ये देखें, ये बिल्कुल सफाई कर ली। अब करना आपने ये है कि ये अमोक्सल, सिप्रोक्सिन और एथ्रासाइन और एंथ्रासिन, एंथ्रासिन, स्पोक्सिन और अमोक्सल, इन तीनों में से आपके पास जो कोई भी हो, आपको आराम से इजीली अवेलेबल हो जाएंगी। मेडिकल स्टोर से आपको इजीली मिल जाएंगी ये मेडिसिन। आपने करना ये है कि आपने ये तीनों मेडिसिन में एक कोई भी मेडिसिन ले लेनी है।